من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين باعث الأنبياء والمرسلين مالك يوم الدين والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين سيد الأولين والآخرين إمام المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وشفيعنا أبي القاسم المصطفى وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه بسم الله الرحمن الرحيم والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين صلاة برادران عزیز میں اکثر یہ عرض کیا کرتا ہوں کہ یہ مجلسیں عام محفلوں اور مجلسوں سے مختلف ہیں یہ مجلسیں نہیں یہ تربیت گاہیں ہیں یہ مجلسیں نہیں یہ درس گاہیں ہیں اور چھوٹی موٹی درس گاہیں نہیں ہیں یہ دانش گاہیں ہیں اور اس اعتبار سے آج گویا کہ اس مجلس میں ایک نئی رسم بھی قائم کر رہا ہوں عموماً کتابیں لکھی جاتی ہیں اور کتابوں کی رونمائی یا رسم اجرا کی تقریبیں الگ ہوتی ہیں اور اس میں کتاب پر تبصرہ ہوتا ہے اور کتاب کے مؤلف کو داد دی جاتی ہے اس کی ستائش کی جاتی ہے اب کتاب پر مستقل تبصرے اور اس کے مؤلف کی ستائش کا محل تو نہیں ہے اس وقت لیکن ایک کتاب ایسی ہے کہ جو اسی آستانے گلستان زہرا سے شائع ہوئی ہے اور میں اس کی اس وقت آپ کے سامنے رونمائی کر رہا ہوں یہ کتاب فتح المطالب فی مناقب علی ابن ابی طالب کرم اللہ وجہ اس کے مؤلف ہیں خسرو قاسم صاحب کے جو علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کے شعبہ انجینئرنگ کے استاد ہیں اور حضرت مولانا حفظ الرحمن سیوہاروی مرحوم کے حفید ہیں حضرت مولانا سیوہاروی بہت معروف اور مشہور اہل سنت والجماعت کے عالم تھے اور ان کی علمیت اور ان کا جہاد اور ان کا مرتبہ تاریخی حیثیت رکھتا ہے خسرو قاسم صاحب ان کے حفید ہیں اور سب سے بڑی خصوصیت یہ ہے کہ وہ عاشق امیر المومنین ہیں اس کتاب کی اور اس کے علاوہ بہت سی کتابیں انہوں نے تالیف فرمائی ہیں دور حکومت میں گویا
اسلام اور مسلم مملکت کو کوئی ایسا فائدہ نہیں پہنچا اور اس سے کہیں زیادہ فائدہ۔ باغی شام یزید ابن معاویہ کی حکومت کے زمانے میں پہنچا۔ یہ کتاب جب ان کی نظر سے گزری تو انہیں بہت تکلیف ہوئی، اور ہرچند کہ وہ مسلکاً اہل سنت والجماعت سے تعلق رکھتے ہیں، مگر ان کی غیرت ایمانی اور ان کے جذبہ مودت اہل بیت نے اس کا جواب لکھنا ضروری سمجھا، اور اس کے بعد انہوں نے اپنی زندگی کا ایک مشن بنا لیا، حالانکہ وہ شعبہ انجینئرنگ سے تعلق رکھتے ہیں، مگر وہ حدیث کی کتابوں سے اور تاریخ کی کتابوں سے جہاں جہاں انہیں فضائل امیر المومنین علیہ الصلاۃ والسلام ملے، وہ انہوں نے یکجا کیے اور اس کتاب کی شکل میں عربی میں اور اردو دونوں زبانوں میں شائع کیا۔ بہرحال وہ خود مسلکاً اہل سنت والجماعت سے تعلق رکھتے ہیں، تو اس میں بہت سی باتیں ایسی ہوں گی کہ جو آپ کے مسلک کے مطابق نہیں ہوں گی، مگر اتنا طے ہے کہ انہوں نے جہاں جہاں بھی ذکر مولا ملا اسے یکجا کر دیا۔ تو اس لیے یہ کتاب اس لائق ہے کہ آپ کے مطالعے میں رہے اور آپ اسے اپنے گھروں میں اپنے ذاتی کتب خانوں کی زینت بنائیں۔ اور میں نے خود درخواست کی تھی ان حضرات سے کہ اس کتاب کو شائع کر دیں، اور انہوں نے شائع کی، میں بھی شکر گزار ہوں، اور پروردگار بھی انشاءاللہ انہیں جزائے خیر عطا کرے۔ دیکھیے ضمناً ہی صحیح مگر ابھی زبان پر یہ بات تو آ گئی کہ کیسے کیسے لکھنے والے لوگ دنیا میں موجود ہیں اور کیا کچھ لکھ جاتے ہیں۔ جو موضوع ہے وہ میرے ذہن میں ہے، جو آیت کل میں نے تلاوت کی تھی، بلکہ پوری آیت بھی تلاوت نہیں کی تھی، اس کا صرف ایک حصہ میں نے تلاوت کیا تھا، اس لیے کہ ذہن میں وہ کیفیت تھی، فرمائش کی کثرت ایسی تھی کہ چار حضرات نے چار الگ الگ موضوعات میرے لیے معین کیے تھے، تو وہ ایک آیت زبان پر آ رہی تھی اور پھر میں نے دوسری آیت تلاوت کی اور ایک گفتگو ہوئی آپ کے سامنے۔ مگر اس وقت جب اس کتاب کا ذکر آ گیا اور اس کے پس منظر کا ذکر آیا، تو میں ایک جملہ اپنی تقریر سے اقتباس کر کے آپ کے سامنے عرض کرنا چاہتا ہوں، جو میں نے ابھی حیدرآباد سندھ میں کی تھی، کہ دیکھیے اسلام ایک مکمل دین ہے، اس میں کسی شک و شبہ کی گنجائش نہیں ہے۔ قرآن مکمل کتاب ہے، برحق کتاب ہے، اس میں کہیں باطل کا گزر نہیں ہے، لیکن ہمارے لیے اس وقت سب سے بڑی مشکل یہ ہے کہ ہم انسانیت کے سامنے کس طریقے سے اسلام پیش کریں، ہم کس منہ سے اس اسلام کو انسانیت کے سامنے تمام لوگوں کے سامنے پیش کریں جس میں یزید جیسے حکمران کی بھی گنجائش نکل آئے۔ توجہ ہے، اسلام ہی مداوائے انسانیت ہے، درد انسانیت کا مداوا اسلام ہے، اس میں کوئی شک نہیں۔ لیکن اور ہر عالم، ہر اسکالر، ہر انٹلیکچوئل یہ بات کہتا ہے کہ اسلام مکمل دین ہے اور اسلام ہی انسانیت کے لیے آخری دین ہے، آخری مذہب ہے، انسانیت کی تمام ضرورتوں کو اسلام ہی پورا کرتا ہے۔ لیکن یہ بتائیے کہ ہم
इंसानों के सामने इस इस्लाम को कैसे पेश करें जिसमें यजीद जैसों की भी गुंजाइश निकल आए। बहुत बड़ा मसला है, बहुत बड़ा मसला है। इस्लाम आया है इंसान को तौबा की राह पे लाने के लिए, इस्लाम आया है इंसान को तक्वा की राह पर लाने के लिए, इस्लाम आया है इंसान को मुजाहिदे नफ्स सिखाने के लिए, इस्लाम आया है इंसान को रूहानियत से आशना करने के लिए। इंसान जब इस्लाम का मुताला करेगा और उसे मालूम होगा कि इस्लाम में तो यजीद जैसे फासिक को भी रज़ी अल्लाह कहा जाता है, तो वो इस्लाम किस तरह कबूल करेगा। दस्ते अदब जोड़ के सिर्फ सवाल इतना है, आज की दुनिया में, 21वीं सदी की दुनिया में जो लोग इस्लाम पेश कर रहे हैं, तौरात कोट करते हैं इस्लाम पेश करने के लिए, इंजील कोट करते हैं इस्लाम पेश करने के लिए, वेदों का हवाला देते हैं इस्लाम पेश करने के लिए, गीता का हवाला देते हैं इस्लाम पेश करने के लिए, सारी दुनिया का हवाला देते हैं इस्लाम पेश करने के लिए, यानी वो सब मारिफत रखते हैं मगर हुसैन की मारिफत नहीं रखते। सबसे वाकिफ हैं हुसैन से वाकिफ हैं। ऐसा स्कॉलर किसी भी मजहब का स्कॉलर हो सकता है, इस्लाम का स्कॉलर। जो हुसैन जो हुसैन को नहीं पहचानता वो इस्लाम को क्या पहचानेगा। ऐसा इंसान कुछ भी हो सकता है, इंटेलेक्चुअल हो सकता है, दानिश्वर हो सकता है, मगर एक बात ज़मीर इंसान नहीं हो सकता। ये ताने तो हमें सुनने पड़ते हैं। मैं अर्ज़ करूं कि हिंदुस्तान में एक हुसैन डे की तकरीब थी और आपको मालूम है कि हमारे यहाँ जो बुतपरस्त हैं, हिंदू हैं, काफिर हैं, वो भी नात पैगंबर लिखते हैं, वो भी मनकबत अली लिखते हैं, वो भी मरसिया हुसैन लिखते हैं। मशहूर शेर है कुंवर महेंद्र सिंह बेदी शहर का, वो कह गए हैं कि इश्क हो जाए किसी से कोई चारा तो नहीं, सिर्फ मुस्लिम का मोहम्मद पे इजारा तो नहीं। अहले बैत मुहम्मद, इनकी ज़वात मुकद्दसा में, इनके सिफात में, इनके किरदार में, इनके अफ़आल में, इनकी सीरत में, इनकी शख्सियत में, इनकी रफ्तार में, इनकी गुफ्तार में कोई हुस्न ऐसा नहीं है कि जो ना हो, कोई खैर ऐसा नहीं है कि जो ना हो।
इंसान फितरी तौर पर हुस्न व खैर का तलबगार है, उसे जहाँ हुस्न मिलेगा, जहाँ खैर मिलेगा वो वहाँ जाएगा। इसलिए दुनिया में जिस जिस ने भी बेतासुबी के साथ, खुलूस के साथ, सिद्क़ नियत के साथ मुहम्मद व आले मुहम्मद की तारीख पढ़ी, वो उनका गिरविदा हो गया। और अगर कोई नहीं हुआ तो उसका नक्स कम है, उस मुसलमान का नक्स ज़्यादा है जो सीरत मुस्तफ़ा पेश न कर सका। पेश करना है हमें सीरत मुस्तफ़ा, और हम सीरत मुस्तफ़ा में उन शख्सियतों को भुला देते हैं कि जिनके लिए मुस्तफ़ा ने फरमाया हुसैन मिन्नी व अना मिन हुसैन, और पेश किसी और को करते हैं। तो जब वो मुसलमानों की तारीख इस तरह पढ़ते हैं तो वो ताना देते हैं। एक मशहूर पूरा शेर नहीं पढ़ूंगा, और उस शायर का नाम भी लेना मुनासिब इस वक्त नहीं मालूम हो रहा है। एक हुसैन डे में एक शायर ने तंज किया, ताना दिया कि काफिर हूँ मगर कातिले शब्बीर नहीं। कातिल हूँ मगर कातिल शब्बीर नहीं है। बताइए मुसलमानों के पास इसका जवाब है? इसका जवाब वो लोग दे सकते हैं जो यजीद को रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं। दे सकते वो नहीं दे सकते, लेकिन हाँ हमने दिया। और सादा सा जुमला था, ज़ाहिर जवाब देना भी ज़रूरी था, उनकी पज़ीराई भी ज़रूरी थी। जब वो रसूल की नात लिखते हैं, जब मौला अली की मनकबत लिखते हैं, जब सरकार सैयद शुहदा का मरसिया लिखते हैं, सलाम लिखते हैं, तो हम उनको दाद भी देते हैं, उनकी पज़ीराई भी करते हैं, उनकी सताइश भी करते हैं। लेकिन जब बात इस्लाम की आ जाए, अब वो तंज पूरी मिल्लत पर था, पूरी मिल्लत पे तंज था ना। अब क्या करें, हमारी मजबूरी है कि हम बहरहाल मिल्लत का एक हिस्सा हैं, और मिल्लत अपने सिलसिले में जो कुछ भी नाक़िबत अंदेशी करे, मगर हमें तो दिफा करना है। इसलिए हमने बस एक छोटा सा जुमला कहा, हमने उनकी तारीफ की, और उसके बाद कहा कि लेकिन ये ख्याल रखिएगा कि आप में कोई कातिल शब्बीर नहीं है तो कोई शब्बीर भी तो नहीं है। सरफराज रहेगा जब तक वो हुसैन को अपनाने पर फख्र करेगा, हुसैन को अपना के फख्र कर सकते हो मुसलमानों, यजीद को अपना के फख्र नहीं कर सकते। पूरी दुनिया में इस वक्त मुसलमानों पर दहशतगर्दी का इल्ज़ाम है। अब वो इल्ज़ाम है या हकीकत है, हमें तो इस पर तबसरा करना इस वक्त मकसूद नहीं है, इसलिए कि ये कोई सेमिनार नहीं है इस मौजू पर। लेकिन इल्ज़ाम है कि मुसलमान
दहशतगर्द हैं, इस्लाम में दहशतगर्दी की बुनियादें हैं, कुरान मजीद दहशतगर्दी की तालीम देता है। मुशरिकीन कुफार ये बातें कहते हैं और मुसलमान स्कॉलर्स, मुसलमान इंटेलेक्चुअल्स, मुसलमान उलमा इसका जवाब दे रहे हैं मुसलसल। मगर मैंने अभी आने से पहले दिल्ली में एक मीटिंग में ये अर्ज़ किया दस्ते अदब जोड़ कर कि जब तक आप यजीद जैसों को बख्शवाने की फ़िक्र में रहेंगे दहशतगर्दी का दाम मिटा नहीं सकते। यजीद का इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं था, उसे ओन ना करें, डिसओन करें। मकाम मिंबर पर मेरी तहजीब गुफ्तगू कुछ और होती है, वरना तारीख उठाकर देखिए कि यजीद बेटा किसका था, उसको कैसे डिसओन कर, कैसे ओन कर सकते हैं। और अगर यजीद को ओन करने पर आप आमादा रहेंगे तो हम यजीद की 7 पुश्तों तक पूरा शजरा बयान करेंगे। इस्लाम दीन तौहीद है, इस्लाम दीन अंबिया है, इस्लाम दीन इंसानियत है, इस्लाम मासूम किरदारों के हवालों से पहचाना जाएगा, ज़िना ने फाहिशा की औलादों से नहीं पहचाना। मुसलमान पैदा हो रहे हैं, क्या मुताले की समतें हैं, क्या रिसर्च है। अरे भाई 1400 बरस गुजर गए, आज दुनिया में इल्मी आज़ादी है, फिक्री आज़ादी है, इजहार की आज़ादी है। दुनिया आपके मासूम रसूल के ख़िलाफ़ बोलने में शर्माती नहीं, और आप एक फासिक बादशाह के ख़िलाफ़ बोलने से कतराते हैं। कौन सा जबर है, कौन सा जबर है।
दुनिया में आज कौन हुक्मरान है कि जिसकी तलवार आपके सर पे लटक रही है कि तुम यजीद को अच्छा कहो? आज दुनिया में कौन सा हुक्मरान है, कौन सा निज़ाम है जिसकी बंदूकें आपके सीने पे लगी हुई हैं कि यजीद को अच्छा कहो? कौन सा जबर है आपकी तबीयत पर यजीद को अच्छा कहने के लिए? इतनी आज़ादी में भी यजीद को अच्छा कहने का अगर कोई जबर है तो बदनसबी का जबर होगा। कोई और जबर तो हो नहीं सकता, कोई और जबर नहीं हो सकता, एक ही जबर मुमकिन है जिसे अपने नसब में और यजीद के नसब में मुमासिलत नजर आती है। वही तारीफ करेगा यजीद की, और तो कोई नहीं कर सकता। आप मुझे किसी मुल्क का हवाला दे दीजिए, किसी हुक्मरान का हवाला दे दीजिए, किसी एकेडमी का हवाला दे दीजिए, किसी यूनिवर्सिटी का हवाला दे दीजिए, किसी चीज़ का हवाला दीजिए। रिसर्च कर रहे हैं आप? क्या रिसर्च कर रहे हैं? दीन तौहीद पेश करना है, दीन मुहम्मद रसूलुल्लाह पेश करना है। कभी कभी मेरी तबीयत मुनकलिब हो जाती है। आप अपनी तबीयतों में पे जब्त कीजिएगा, मैं कुछ जुमले कहता जा रहा हूँ। दीन खुदा पेश करना है ना, दीन रसूल पेश करना है, दीन खुदा में नमाज है। किसको पेश करोगे, जिन्होंने तलवार की छाँव में नमाज पढ़ी, या उनको पेश करोगे जिन्होंने नमाज पढ़ने वालों का मजाक उड़ाया? किसे पेश करना चाहते हैं? दुनिया के सामने किसे पेश करना चाहते हो? दानिश्वरो, तुम दानिश्वर नहीं हो, तुम फरेब जहल में मुब्तला हो। तमाम मुसलमान काबे की तरफ रुख करके नमाज पढ़ते हैं, क़िबले का एहतराम करते हैं। किसको पेश करोगे इस्लाम की तारीख में, जिसने काबे की हुर्मत बचाने के लिए करबला का सफ़र अख्तियार किया, या उसको जिसने काबे की बेहुरमती की? फैसला तुम्हारा है। दो किरदार हैं, एक हुसैन एक यजीद। एक ने यह ऐलान किया, मैं इसलिए 8 ज़िलहिज को निकल रहा हूँ मक्के से करबला के लिए, इसलिए कि मुझे इल्म है मेरा खून यहाँ बहाया जाएगा, ऐसा न हो कि मेरे कत्ल से खाने काबा की बेहुरमती हो जाए, ऐसा न हो हरम अमन इलाही मेरे खून से बेअमनी का शिकार हो। एक वो है कि जो इस तरीके से हरम अमन इलाही की हुरमत बचा रहा है, और एक वो है कि जो फौज भेज रहा है और खाने काबा पर हमला कर रहा है। क्या वो खाने काबा पर हमला करने वाला रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहलाने का मुस्तहिक है? देखिए ये बहुत, देखिए मैं दिलसोजी से गुफ्तगू कर रहा हूँ, मेरा मसलक मुनाजरा नहीं है, मैं मुनाजरा नहीं करता। वक्त आएगा तो मुनाजरा कर भी सकता हूँ, और मुनाजरे ही तक बात नहीं है, मुनाजरा तो बहुत आसान है, मैं मुबाहले के लिए भी तैयार हूँ। भला किस रास्ते में है? इंसानों तक, आदमियों तक, नौए बशर तक इस्लाम पहुंचाना है ना। इस्लाम पहुंचाने के लिए वैद पढ़ते हो,
इस्लाम को की तस्दीक के लिए गीता पढ़ते हो, इस्लाम को सच्चा साबित करने के लिए तौरात पढ़ते हो, तहरीफ शुदा किताबें पढ़ते हो, गैर तहरीफ शुदा हुसैन को नहीं पढ़ते। उस किताब की भी तो तिलावत करो जिसका नाम हुसैन है, उस किताब की भी तो तिलावत करो जिसका नाम हसन है, उस किताब की भी तिलावत करो जिसका नाम जहरा है, उस किताब की तिलावत करो जिसका नाम मुर्तजा है। ये इस्लाम के सच्चे सहीफे हैं। ये वो सहीफे हैं जिनमें कोई तहरीफ नहीं हो सकी, ये वो सहीफे हैं जिन्हें घोड़ों की टापों से पामाल किया गया फिर भी आयतों की तिलावत करते रहे। इन सहीफों की तिलावत करो, वो इस्लाम पेश करो कि जो जहां हकीकत तौहीद महफूज थी, महफूज है, महफूज रहेगी। अब मैं एक और जुमला अर्ज कर रहा हूं कि देखिए लोग इस आज़ादारी का, जुलूस अज़ा का, मजलिसों का, मातम का इस्तेहज़ा करते हैं, इसके खिलाफ फतवे देते हैं, इसकी मुखालिफत करते हैं, मगर याद रखें ये आज़ादारी वो मजबूत तरीन किला है जिसमें इस्लाम महफूज है। किला है, किला, ये आज़ादारी किला है, ये वो किला है कि जिसमें इस्लाम महफूज है। आज़ादारी, आज़ादारी सैयदुश्शुहदा, आज़ादारी हुसैन अलैहिस्सलाम। ये वो मजबूत तरीन कला है जिसमें इस्लाम भी महफूज है, मुसलमान भी महफूज है। इसीलिए दुनिया में कोई भी एतराज़ इस्लाम पर होता है, कहीं से जवाब दिया जाए या ना दिया जाए, इस मिंबर से ज़रूर जवाब दिया जाए, इस मिंबर से ज़रूर जवाब दिया जाता है। बहरहाल बात आती चली गई और मैं अर्ज़ करता चला गया। मैंने जो आयत कल तिलावत की थी वो सूरह मुबारक अनकबूत की आखिरी आयत है, आखिरी आयत इरशाद इलाही है, वल्लज़ीन जाहदू फीना लनहदियन्नहुम सुबुलना व इन्नल्लाह लमअल मुहसिनीन। और जो लोग हमारी राह में, हमारी खातिर, हमारे लिए जद्दोजहद करते हैं, कोशिश करते हैं, सई करते हैं, मुजाहदा करते हैं, जिहाद करते हैं, हम उनके लिए खुद राहें खोलते चले जाते हैं, हम उन्हें अपने रास्तों की तरफ, अपनी तरफ आने वाले रास्तों का ही हिदायत करते हैं। وَإِنَّ اللَّهَ لَمَعَ الْمُحْسِنِينَ, और बेशक अल्लाह तो नेकूकारों के साथ है। अल्लाह नेकूकारों के साथ है, फासिकों के साथ नहीं है। अल्लाह नेकूकारों के साथ है। अरे भाई, आप यजीद को काफिर नहीं कहते, फासिक तो कहेंगे। और अगर फासिक भी नहीं कहेंगे तो आपके इस्लाम को हमारा सलाम, आपका दीन अलग, हमारा दीन अलग। लकुम दीनुकुम वलिया दीन। जैसे इस्लाम में यजीद की गुंजाइश हो वो मुहम्मदी इस्लाम नहीं है। आप काफिर न कहेंगे, फासिक तो कहेंगे। फासिक, अल्लाह फासिकों के साथ नहीं है। कोई आयत है कुरान मजीद में जहां कहा गया अल्लाह फासिकों के साथ?
اِنَّ اللَّهَ لَمَعَ الْمُحْسِنِينَ اللہ نیکوکاروں کے ساتھ ہے, نیک کام کرنے والوں کے ساتھ ہے. کوئی نیک کام کرنے والا ہو اسے کہیے رضی اللہ تعالیٰ عنہ. ہم کب روکتے ہیں؟ ایک لمبی فہرست آپ نے بنا لی ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی, ہم کہیں روکتے ہیں آپ کو؟ مگر اس فہرست میں کبھی کبھی ضرور ضرورت پڑتی ہے کہ اٹھ کر روکیں, ضرورت پڑتی ہے کہ اٹھ کر روکیں. بیعتیں بہت سو کی ہوئی تاریخ میں, مگر یزید کی بیعت وہ تھی کہ جس کے لیے انکار صراحتاً ضروری تھا, ہے نا؟ کس نے انکار کیا؟ حسین کو آپ معصوم نہ مانیں, حسین کو آپ امام نہ مانیں, حسین کو آپ انسان کامل نہ مانیں, حسین کو آپ ولی اللہ العظم نہ مانیں, حسین نیکوکار انسان تھے کہ نہیں؟ اور اگر رسول کی گود میں پلنے والا, رسول کی زبان چوسنے والا ایک نیکوکار نہیں ہے تو پورے صحابہ کی فہرست میں کوئی بھی نیکوکار نہیں. شراب پیتا رہا اور بت پرستی کرتا رہا اور آیا اور نیکوکار ہو گیا, کوئی 60 برس تک یہودی رہا آیا نیکوکار ہو گیا, کوئی 70 برس تک بت خانوں میں کی خدمت کرتا رہا آیا نیکوکار ہو گیا, کوئی تمام عمر زنان فاحشہ کی خدمت گزاری کرتا رہا حضور کے پاس آیا اور نیکوکار ہو گیا, اور حسین کا دل و رسول کا دل و جگر, رسول کا فرزند جو رسول کا خون رسول کا گوشت, لحموں کا لحمی دموں کا دمی, رسول کا خون رسول کا دل رسول کی جان رسول کی روح, اور پھر پیدا ہونے کے بعد بھی رسول نے لعاب دہن سے اپنے پرورش کی, وہ آپ کو قبول نہیں ہے, وہ نیکوکار نہیں ہے. نعوذ باللہ, نعوذ باللہ من ذلک. آپ اس اسلام کو لے کر دنیا میں چھا سکتے ہیں, خواب است و خیال است و محال است و جنوں, اس اسلام کو لے کر صرف جہنم میں پناہ لینی ہوگی. کی وفا تو نے محمد سے تو ہم تیرے, یہ جہاں چیز ہے کیا لو قلم, محمد کے وفادار بنو, محمد کے ابو سفیان کے وفادار نہ بنو. محمد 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 صلی اللہ علیہ وآلہ.
एक कदम बढ़ाओ मोहम्मद की तरफ, खुदा तुम्हारे लिए राहें खोल देगा। एक कदम बढ़ा के देखो, एक कदम बढ़ाओ। अल्लाह का वादा, वल्लज़ीन जाहदू फीना लनहदियन्नहुम सुबुलना व इन्नल्लाह लमअल मुहसिनीन। जो लोग हमारी खातिर जिद्दोजहद करते हैं, मुजाहदा करते हैं, हम उनके लिए राहें खोलते हैं, हम उन्हें अपनी तरफ आने वाली राहों की हिदायत करते हैं, हम बताते हैं कि हमारी तरफ कौन सा रास्ता आ रहा है। खुदा फरमाता है, खुदा फरमाता है। और उसूल क्या है खुदा की तरफ बढ़ने का? وَإِنَّ اللَّهَ لَمَعَ الْمُحْسِنِينَ। اللہ نیکوکاروں کے ساتھ ہے۔ بس اب ایک سوال ذہن میں آیا، وہ سوال بھی ہوا تھا کراچی میں، اس کا جواب میں نے سوال دہرایا حیدرآباد میں، جواب دے رہا ہوں یہاں۔ بس ذہنی رہو ہے، اب یہ سب طے کر کے تھوڑی آیا تھا کہ یہ جملے کہوں گا۔ मैंने कहा था 8 बजे मजलिस शुरू होगी, अभी मजलिस शुरू नहीं हुई है। अभी तो बस कुछ जज्बात थे जो इसका इजहार हो रहा था। तो ये तो किताब की रस्म इजरा के तकरीब में कह रहा था मैं। तो वो सवाल ये था, अभी इस आयत के आखिरी टुकड़े से जुड़ा हुआ है। अब वो ये है कि इन्नल्लाह लमअल मुहसिनीन, अल्लाह नेकूकारों के साथ है। वो गालिबन मजलिस में तशरीफ रखते हैं हमारे दरारे मुकर्रम जनाब आगा तजम्मुल साहब, खुदा उनकी उम्र में और उनके ईमान में और आप सब के ईमान उम्र में बरकतें अता फरमाएं। उनके दौलत गदे पर नशस्त थी और उसमें ये सवाल हुआ कि आज 21वीं सदी में नौजवान ये पूछते हैं कि एक अच्छा इंसान होना काफ़ी है, किसी दीन व मज़हब का पाबंद होना क्या ज़रूरी है। ये सवाल है बहुत अहम। कुरान भी तो यही कह रहा है कि अल्लाह नेकूकारों के साथ है। तो जवान कहता है मैं नेकूकार हूँ काफ़ी है, मैं अच्छे काम करता हूँ, एक अच्छा इंसान हूँ, एक अच्छा इंसान होना काफ़ी है, अब मज़ीद किसी दीन और मज़हब का पाबंद होना क्या ज़रूरी है। ये एक बहुत बड़ा मसला है। ये शुबहा, ये सवाल सेकुलरिज्म की बुनियाद भी बन सकता है, ये शुबहा प्लूरलिज्म की बुनियाद भी बन सकता है, ये शुबहा ज़रा से सियासी टच के साथ सोशलिज्म की बुनियाद भी बन सकता है, ये शुबहा इकोनॉमिक्स के कॉन्टेक्स्ट में कम्युनिज्म का की बुनियाद भी बन सकता है। शुबहा बहुत बड़ा है कि हम एक अच्छे इंसान हैं तो फिर हमें किसी दीन की क्या ज़रूरत है। सवाल बहुत अच्छा है मगर भोला भाला सवाल है, सादा लौही पर मबनी है, इहानत महसूस न हो साहिल को, है सादा लौही पर मबनी। ये सवाल करने वाला सादा लौह मालूम होता है, इसलिए कि बस एक जुमले में इसका जवाब हाजिर कर दूंगा। मैंने कहा तो है लेकिन इतनी लंबी तकरीर करूंगा नहीं, एक जुमले में जवाब हाजिर कर दूंगा कि इस वक्त, इसी वक्त 21वीं सदी में ये बताइए कि वो मेयार का क्या है कि जिस पर अच्छे इंसान को परखा जाए।
सबसे बड़ी बात यह है कि अच्छाई का मेयार क्या है। सोक्रेटिस से लेकर और आज तक तो ब्यूटी और वर्चू की डिफिनेशन तय हो नहीं पाई। हुस्न क्या है, खैर क्या है, नेकी क्या है, अच्छाई क्या है। मुकालिमात अफलातून पढ़ लीजिए। अब तक जब ये तय ना पा सका कि नेकी है क्या, तो ये कैसे तय हो जाएगा कि नेक इंसान किसे कहते हैं। जबकि डिफिनेशंस के सिलसिले में इस कदर उलझने और बढ़ गई हैं कि अच्छाई का जो मेयार कम्युनिज्म में है, कैपिटलिज्म में अच्छाई का वो मेयार नहीं है। कैपिटलिज्म में अच्छाई का जो मेयार है, कम्युनिज्म में वो नहीं है। कैपिटलिस्ट मुआशरे में जिसको अच्छा इंसान कहा जाता है, कम्युनिस्ट मुआशरे में वो बहुत बुरा इंसान कहलाता है। जब इस तरह से इंसानी मकातिब फिक्र तकसीम हो जाएं, तो फिर मुझे बताइए कि आप अच्छे इंसान किस मेयार पर बनेंगे। ये कहना कि अच्छा इंसान होना काफी है और मैं अच्छा इंसान हूं, किसने आपको अच्छा इंसान होने की सनद दी? खुद साख्ता सनदें। खुद साख्ता सनदें। आप खुद कह रहे हैं मैं बहुत अच्छा इंसान हूं। रूस चले जाइए फिर बताइए आप के अच्छे इंसान हैं। अमेरिका चले जाइए फिर बताइए आप अच्छे इंसान हैं। भारत में रहिए और फिर बताइए कि आप अच्छे इंसान हैं। ईरान चले जाइए फिर बताइए कि आप अच्छे इंसान हैं। चाइना चले जाइए, कोरिया चले जाइए, दुनिया का आलम तो ये कि इंसान तो इंसान, इंसान में तो बड़ी सब्जेक्टिविटी है, मौजूदियत है। इंसान का पहचानना, परखना, डिफाइन करना, डिस्कवर करना, इंसान के पास कितने चेहरे हैं मालूम है आपको? कितने चेहरे हैं इंसान के पास? इंसान की शख्सियत की परतें कितनी हैं, कोई गिन पाया आज तक? हो सकता है रग पट्टे तो गिन लिए हो डॉक्टर्स ने एनाटॉमी में, लेकिन इंसान, इंसान, इंसान का जिस्म नहीं, इंसान। इंसान, इंसान में कितनी गहराई है, इंसान में कितनी पहनाई है, इंसान में कितनी वसअत है, इंसान में कितनी बुलंदी है। ये इंसान जिसके कदम जमीन पर होते हैं, इसका सर अर्श पर होता है, अर्श से भी बुलंद। इंसान, इंसान में मौजूदियत है। इंसान के अलावा जो चीजें हैं उनका अच्छा बुरा होना तय नहीं हो पाता। एक जर्रे की कुव्वत है, अगर वो फला मुल्क के पास है तो अच्छा है, इस मुल्क के पास है तो बुरा है। अरे इंसान तो बड़ी बड़ी, बहुत बड़ी चीज है, जर्रे भर की बात। हमारे पास है, इंसानियत के लिए मुफीद है, हम दिफा करेंगे इंसानों का। आपके पास है, आप इंसानियत को नुकसान पहुंचाएं। आपके पास है तो मास डिस्ट्रक्शन वेपन कहलाएगा, हमारे पास है तो सेल्फ डिफेंस की पावर। कैसी डिफिनेशन चेंज हो गई?
हैरान हूं कि दो कानों से क्या क्या सुन लूं। क्या क्या सुन रहे हैं हम, दुनिया भर की खबरें हैं। जब जो ऑब्जेक्टिव चीजें हैं, ऑब्जेक्टिव चीजें हैं जिनमें कोई सब्जेक्टिविटी नहीं है, मारूजी चीजें हैं, खारिजी चीजें, मारूजी चीजें, उनकी अच्छाई और बुराई तय नहीं हो पा रही है, तो इतना बड़ा वजूद इंसान जिसकी गहराई आज तक कोई नाप ना सका, जिसकी बुलंदी आज तक कोई नाप ना सका, जिसकी वसत का कोई अंदाजा ना कर सका, उस इंसान के बारे में कौन तय करेगा कि अच्छाई क्या है, बुराई क्या है। यूनिवर्सली जो अच्छाई एक्सेप्टेड हो उसको तय कौन करेगा। चलिए यूनाइटेड नेशंस में तय कर लेते हैं, है ना। अच्छा आप क्या करें, जैसे ही हम बढ़े यूनाइटेड नेशंस की तरफ तो वहाँ एक और मुसीबत खड़ी हो गई। उनका आप इंसान की अच्छाइयाँ तय करने आए हैं। एक छोटा सा मसला दुनिया का था टेररिज्म, 3 दिन तक इजलास होता रहा और टेररिज्म की डिफिनीशन तय नहीं हो पाई। दहशतगर्दी किसे कहेंगे, वो डिफिनीशन तय नहीं हो पाई। एक बीमारी जो इंसानी मुआशरे में आ गई है, सारी दुनिया की जहानतें मिलके उसकी तारीफ न कर सकी तो मुकम्मल इंसान की तारीफ क्या करेगी। और जब बीमारी की तारीफ ही मुअय्यन नहीं हुई तो उसका इलाज क्या मुअय्यन हो पाएगा। और फरमा रहे मैं बीमार पड़ जाऊं, सीने में दर्द हो जाए तो फौरन यहाँ बहुत से डॉक्टर होंगे, और ख़ुद माशाल्लाह जो साहिब अज़ाएँ वो मेरे मुआलिज रह चुके हैं, अब वो बता देंगे कि ये कौन सा वाकई दिल का दर्द है या मैस्कुलर पेन है या तवहम है या एग्जर्शन है, एसिडिटी के नतीजे में क्या है। और जब तशखीस होगी तभी इलाज होगा। बगैर तशखीस के इलाज मुमकिन नहीं है। मालूम है सीने में दर्द था एसिडिटी की वजह से और लाइफ सेविंग ड्रग्स इस्तेमाल करने लगे। मैं सब वही कहता हूँ जो मेरे ऊपर गुजर चुकी है, नजमुल हसन जाफरी साहब गवाह हैं इसके। ये सब मेरे ऊपर गुजर चुकी है कराची में, खुद इनके दौलत गदे पर। तो बहरहाल जब तक तशखीस मरज की ना हो जाए उस वक्त तक दवा की तजवीज मुमकिन नहीं है। तो जब तक मालूम ना हो जाए कि दहशतगर्दी किसे कहते हैं उस वक्त तक उसका इलाज कैसे बताएंगे आप। और हाँ आज इस मौजू पर गुफ्तगू नहीं आए, लेकिन मैं अर्ज कर दूं कल मौका हुआ तो अर्ज करूंगा, क्योंकि कल जिद्दोजहद की और जो किस्में हैं उनमें इज्तिहाद का थोड़ा सा बयान होगा, और फिर मैं अर्ज करूंगा कि ये शरफ सिर्फ मुसलमानों को हासिल है कि उनके पास वो किताब मौजूद है मुनज़ल मिन अल्लाह कुरान मजीद, जिसमें दहशतगर्दी और टेररिज्म की बहुत ही वाज़ह डिफिनीशन भी मौजूद है और उसकी सजा भी डिस्क्राइब की गई। हमें कोई भाव नहीं है, हमारे सामने कोई इश्तबाह नहीं है, कोई इल्तिबास नहीं है, हमें मालूम है कि क्या चीज़ है दहशतगर्दी, हमें मालूम है क्या चीज़ है दहशतगर्दी, और इसीलिए दहशतगर्दों को हम कभी मुआफ़ नहीं करते, और जो मुआफ़ करना चाहते हैं हम उन्हें भी मुआफ़ नहीं करते। यजीद दहशतगर्द था, दहशतगर्द है, दहशतगर्द रहेगा।
सामने कोई अल्तबास नहीं है, कोई इश्तबा नहीं है, कोई शक नहीं है, कोई शुबा नहीं है। कुरान जब तक मुसलमान के हाथों पर है, मुसलमान सरफराज रहेगा, सरफराज। बात में बात निकलती चली आती है। मैं तो सिर्फ ये अर्ज़ कर रहा था कि कुरान मजीद ने कहा कि वइन्ना अल्लाह लमअल मुहसिनीन, और बेशक अल्लाह नेकूकारों के साथ है, तो नेकूकार की तारीफ क्या होगी, अच्छे इंसान की डिफिनेशन क्या होगी। तवज्जो है, ये कहना कि हम अच्छे इंसान हैं महज एक सादा लौही है, ये कहना कि हम अच्छे इंसान हैं सिर्फ एक सादा लौही है। और इसको एक मिसाल से वाजे कर दूं, यहाँ बहुत से हजरात हैं, साहिबान हैसियत हैं, उनके ऑफिस हैं, माशाल्लाह फैक्ट्री है, तजारती मराकज हैं, आप किसी को अपना मुलाजिम रखें और वो आपके यहाँ 10 साल 20 साल काम करता रहे, और वो ख़ुद कहता रहे सबसे कि मैं बहुत अच्छा मुलाजिम हूँ, कोई तस्लीम नहीं करेगा। लेकिन किसी मुलाजिम के बारे में अगर मालिक ने कह दिया कि ये अच्छा मुलाजिम है, एक बार उसका कह देना सनद, एक बार उसका कह देना सनद, इसलिए कि मालिक ने कह दिया ये अच्छा मुलाजिम है। इसीलिए जब लोग मुलाजिमतें छोड़ते हैं तो वो एक सर्टिफिकेट भी लेते हैं, पहले भी था अब भी है, वो नाम बदलता रहता है अब भी, जैसे पहले बायोडाटा कहा जाता था अब सीवी कहने लगे, कुछ दिनों बाद कुछ और कहा जाएगा, चीज़ वही है, जो कुछ आपने किया है उसकी तफसील बता दीजिए। इसी तरह जब आप रुख्सत होते हैं तो कैरेक्टर सर्टिफिकेट चाहिए आपको, है ये कैरेक्टर सर्टिफिकेट जो है वो मालिक देता है और वो सनद बनता है, उसकी दी हुई सनद सनद बनती है दूसरी जगह मुलाजिमत के लिए। आप खुद से लिख के चले जाइए कि मैं बहुत अच्छा इंसान हूं, मैं बहुत अच्छा मुलाजिम हूं, मैं बहुत तजर्बेकार हूं। तजर्बे अगर लिखे हैं तो जहां जहां तजर्बे किए हैं वहां वहां की सनद। और फरमाया आपने, तो असल मसला ये है कि हम इंसान हैं और ये बिल्कुल सामने की हकीकत है कि हमने खुद से अपने को नहीं बनाया, हम बनाने वाले का कलमा पढ़ें या ना पढ़ें ये मानना पड़ेगा कि किसी ने बनाया। इस मजमे में कौन है जो कहे मैंने खुद से बनाया है अपने आप को, मैं खुद से पैदा हुआ हूँ, कोई कोई सा पूरी दुनिया से किसी साइंटिस्ट को पकड़ के ले आइए जो कहे मैं खुद से पैदा हुआ हूँ। खुदा नखास्ता क्लोनिंग के जरिए भी कोई मुकम्मल इंसान पैदा हो गया तो वो भी अपने खालिक की तरफ इशारा करेगा, वो भी खुद से नहीं बना है, खुद से नहीं बना है। तो कोई खुद से नहीं बना, बनाने वाली जात मौजूद है, बनाने वाली जात जो अच्छाई का मेयार मुकर्रर कर दे वो होगा मेयार, और उसका करम ये है, उसका लुत्फ ये है, उसका एहसान ये है कि उसने अच्छाई के साथ पैदा किया और ऐलान किया कि लकद खलकना लिंसान फी अहसन तकवीन, हमने इंसान को बेहतरीन तकवीन में खल्क किया है। तो असल आगाज हमारा बहुत अच्छा, हाल कैसा है, कहीं बदहाल तो नहीं। जिसने हमें अहसन तकवीन के साथ पैदा किया, जिंदगी दी, वजूद अता किया, इरादा दिया, सही और कोशिश की सलाहियत दी, सही और कोशिश के लिए जरफ़े वक्त अता किया,
ज़र्फ़ वक्त के साथ साथ आज़ादी अता की, उसने कुछ नॉर्म्स भी बनाए हैं, कुछ उसूल बनाए हैं, कुछ प्रिंसिपल्स बनाए हैं, कुछ कवायद बनाए हैं, कुछ कवानीन बनाए हैं, कुछ सिफात बताए हैं कि ये अच्छाई का रास्ता है, ये बुराई का रास्ता। उसने रुश्द और खई के रास्ते बताए हैं। आज़ादी कहाँ तक है? एक सवाल आया था कल की तकरीर के बाद, अब वो दोनों सवाल भी हल कर दूं, जवाब अर्ज कर दूं। मैंने अर्ज किया था कि लोग मालदारों को देखकर हसद करते हैं, अवलन तो सिर्फ मालदारों ही के देख के थोड़ी हसद करते हैं, उलमा को देख के भी हसद करते हैं, आलिम से हसद नहीं करते। तारीख के जितने जाहिल हैं सब आज तक अली से हसद करते हैं। अली के पास जायदाद बहुत बना रखी थी अली ने, हाँ हाँ जायदाद बनाई थी, किसके लिए, किसके लिए जायदाद बनाई थी? खुद पेट पर पत्थर बांधा करते थे, पैवंद लगी हुई चादर पर ओढ़ा करते थे, रिदा में पैवंद लगी हो लगा हुआ होता था, जूतों में पैवंद लगाते रहते थे, और तमाम अपनी जायदाद और अपने बागात की आमदनी मुफलिस मुसलमानों को बांटते रहते थे। तो अली के पास कोई दौलत दुनिया तो थी नहीं, फिर अली से हसद क्यों रहा? क्यों हसद क्यों हुआ? इल्म अली से हसद रहा। तो हसद तो इल्म से भी होता है, हसद सेहत से भी होता है, हसद हुस्न ज़ाहिरी से भी होता है। आप सब हजरात बैठे हैं, अगर आपको हुस्न ज़ाहिरी के हसद का अंदाज़ा ना हो तो जो लोग शादी शुदा हैं जिनकी बीवियाँ खूबसूरत हैं दूसरी बीवी करके देखें। देखिए कैसा हुस्न हुस्न जन का हसद कैसा होता है। हुस्न जनी का हसद नहीं, हुस्न मर्दाना का भी हसद होता है, हर चीज़ का हसद होता है। लेकिन जो लोग मालदारों से हसद करते हैं, तो मैंने एक जुमला कह दिया था कि भाई मालदार तो वक्त का सही इस्तेमाल करता है, लेकिन मैंने वक्त का इस्तेमाल कहा था, और आप जानते हैं कि टाइम मैनेजमेंट कितनी बड़ी चीज़ है इस दौर में, और इसकी तरफ तवज्जो किसने दिलाई है सबसे पहले? हमारे और आपके आका अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब। फरमा गए हैं उसीकुम नज़्म अम्रिकुम, मैं वसीयत करता हूँ अपने उमूर की प्लानिंग करो, प्लानिंग मंसूबा बंदी मैनेजमेंट कुल्लिया दे दिया मौला ने। तो बहरहाल लोग वक्त का सही इस्तेमाल करते हैं, इस्तेमाल अपनी सलाहियत और इस्तेदाद का करते हैं, मालदार बन जाते हैं, उनसे लोग हसद करते हैं। सवाल सिर्फ इतना सा आया कि भाई दुनिया के जितने मालदार हैं क्या सब इसी तरह मालदार हुए हैं? नहीं नहीं हम बहुत से ऐसे लोगों को जानते हैं कि जो गनी हो गए गैर नाजायज़ तरीक़ों से, मालदार हो गए नाजायज़ ज़राए से, बहुत से लोग हैं तारीख में इस वक्त आस पास दुनिया में देख लीजिए, बहुत से लोग हैं कि जो नाजायज़ तरीक़ों से सरमायादार हो गए। लेकिन मैंने इसीलिए अर्ज़ किया था, देखिए कैपिटलिस्ट की अरबी है गनी, आप कुछ और इधर उधर न सोचिए, सलावत पढ़ दीजिए मुहम्मद। नाजायज़ तरीक़ों से लोग दौलत कमाते हैं, उनकी मैंने थोड़ी ताईद कर दी है कि वो बहुत अच्छे लोग हैं, ताईद सिर्फ उनकी की है जो अल्लाह की दी हुई सलाहियत और इस्तेदाद का सही इस्तेमाल करके तरक्की करते हैं। वरना कल ही मैंने ये जुमला अर्ज किया था कि खुदा को भूल कर जितना भी कमाल करोगे वही नुक्ता जवाल होगा, जितना कमाल हासिल करोगे वो नुक्ता जवाल होगा। तो जो लोग नाजायज़ तरीक़ों से पैसे कमाते हैं और सरमायादार बन जाते हैं उनकी कोई हैसियत निज़ाम इलाही में नहीं है, वो अच्छे आदमी नहीं कहलाते,
वो अच्छे आदमी नहीं कहलाते। अच्छा आदमी वही कहलाता है जो अपनी कुव्वत बाजू से जायज तरीकों से खुदा की दी हुई इस कायनात में तरक्की करे। और परवरदिगार आलम का निज़ाम यह है कि अगर कोई शख्स दुरुस्त तरीके से तरक्की करना चाहेगा तो खुदा की मदद और नुसरत शामिल हाल होगी। बस ये बात अर्ज करना चाहता हूँ, मुसलमानों इंसानों ज़ईफ़ इंसानों, नादार इंसानों, मुफलिस इंसानों, गरीब इंसानों, कमज़ोर इंसानों, तुम कभी खुदा को फरामोश ना करो। खुदा की मौजूदगी और उसके इनाम और इकराम और उसकी रहमत का सबसे बड़ा सबूत तुम्हारा वजूद ही है। वजूद, वरना कैपिटलिस्ट समाज तो गरीबों को देखना नहीं चाहता, देखना नहीं चाहता। तुम्हारा जो वजूद है ये रहमत खुदा का सदका है, इसलिए खुदा पे तवक्कुल करके दयानतदारी के साथ प्लानिंग करो, मंसूबाबंदी करो, तरक्की करो। दुनिया बेजारी के ये मानी नहीं है कि दुनिया कमाओ नहीं, दुनिया से बेनियाजी की शान ये हो कि दुनिया कमाओ और लुटाओ। याद रखो, दुनिया कमा के अगर रखोगे तो गनी होने का ताना सुनोगे, दुनिया कमाओगे और लुटाओगे तो अबू तुराब का लाओ। खुदा के बंदे कहलाओगे, ईसारगर कहलाओगे, मुत्तकी कहलाओगे। मुसलमानों, खुदा के लिए दुनिया कमाओ, खुदा की राह में लुटाओ। बस इससे ज्यादा जवाब फिल वक्त नहीं देने का मौका है, वक्त के दामन में गुंजाइश नहीं है। दूसरा सवाल ये था कि आपने कहा परवरदिगार ने आजादी भी अदा की, बेशक आजादी अदा की, आजादी अता की, इसीलिए तो कहता है कि मन जाहद वल्लदीन जाहदू फीना, जो लोग भी हमारी खातिर हमारी राह में जिहाद करेंगे, मुजाहदा करेंगे, यानी कुछ लोग ऐसे भी हैं जो हमारी राह में जद्दोजहद नहीं करेंगे, कोशिश नहीं करेंगे। यह आजादी उसी ने दी है। शरफ इंसानी, करामत इंसानी का तकाजा यह है कि जिसने आजादी दी है उसके शुक्रगुजार रहो, उसके बागी ना बनो। आजादी तो है, आपने मुझे माइक दे दिया, मैं चाहूं तो भाई जो सलीके की बात है घंटे सवा घंटे मजलिस पढ़ के उतर आऊं और चाहूं तो फिर अब तो आप आ ही गए हैं और मैं आ ही गया हूं और मेंबर पे बैठ ही गया हूं तो पढ़ता रहूं। अब जाहिर है सुबह तक आपकी राय तो बदल ही जाएगी। और फरमाया आज़ादी अल्लाह ने दी है, बेशक आज़ादी दी है। ग़लतफहमी ना हो बच्चों को, बूढ़ों को, जवानों को, नई नस्ल को ग़लतफहमी ना हो कि अल्लाह ने आज़ादी दी है तो हम आज़ाद हैं, जैसे चाहें हम अपने जिस्म को इस्तेमाल करें, जैसे चाहें हम अपनी रूह को इस्तेमाल करें, जैसे चाहें हम अपने वक्त को इस्तेमाल करें, जैसे चाहें हम अपने पैसे को इस्तेमाल करें। नहीं, तुम इस्तेमाल कर सकते हो, ये आज़ादी दी है उसने, मगर साथ में बता भी दिया है कि किन राहों में खर्च करो, किन राहों में इस्तेमाल करो कि तुम्हारी शराफत इंसानी महफूज रहे। खुदा को तुम्हारी ज़रूरत नहीं है, खुदा तुम्हारा मोहताज नहीं है, खुदा बेनियाज अल इतलाक बेनियाज। उसे न हमारे एक सजदे की ज़रूरत है, न रुकू की ज़रूरत है, न क़याम की ज़रूरत है, न ज़िक्र की ज़रूरत है, न तकबीर की ज़रूरत है, न तस्बीह की ज़रूरत है, न तहमीद की ज़रूरत है, कुछ उसे बेनियाज अल इतलाक।
ये सब जरूरत हमारी है, हम उसकी हम्द करेंगे तो शुऊर रहेगा कि हम्द किन बातों पर होती है। हम उसे सजदा करेंगे तो शुऊर होगा कि बुलंदियों बुलंदियां किन्हें कहते हैं, किस चीज को कहते हैं बुलंदी, किस चीज को कहते हैं फरोतनी, किसकी ताजीम की जाती है, किसकी तकरीम की जानी चाहिए, किसको सजदा करना चाहिए, किसको सजदा नहीं करना चाहिए। शऊर है इंसानी का मसला, शऊर है इंसानी का मसला। अब आगे बढ़ूं, देखिए आज़ादी क्यों दी हमें, हमें क्या दिया, हमारी असल कैपिटल, असल कैपिटल क्या है हमारे पास, असल पूंजी क्या है, असल सरमाया क्या है, लैस लिल इंसान इल्ला मा सआ। कुरान है ये, कुरान हदीस नहीं है, रिवायत नहीं है, किसी शायर का जुमला नहीं, किसी अदीब का जुमला नहीं, लैस लिल इंसान इल्ला मा सआ, इंसान की कोई चीज नहीं है सिवाय उसकी कोशिश के। कोशिश करें खुदा की राह में, तवज्जो रहे, बस मुझे हुदूद वक्त का अंदाजा है, 7-8 मिनट से ज्यादा आप गुफ्तगू जारी नहीं रहेगी, 7-8 मिनट खुदा की राह में कोशिश करें। आपकी हमारी पूरी पूंजी क्या है, कोशिश, कोशिश करने के लिए आजादी भी दी, आजादी के साथ कुछ मेयार मुकर्रर कर दिए, तवज्जो है। और इस दुनिया में भेजा क्यों, इस दुनिया की हैसियत, एक जुमला कहा था मैंने गालिबन 30 ज़िलहिज्जा की मजलिस में जनाब नजमुल हसन जाफरी साहब के यहाँ, और वो पहली बार मिंबर से मैंने जिक्र किया था और आज दूसरी मरतबा यहाँ जिक्र कर रहा हूँ वो जुमला। इस कायनात में, इस स्पेस टाइम कॉम्प्लेक्स में हमें भेजा क्यों गया, जो हैसियत रहम मादर की है हमारी जिस्मानी तरक्की के लिए, रहम मादर उसकी जो हैसियत है हमारी जिस्मानी तरक्की के लिए, वही हैसियत इस कायनात की है हमारी रूहानी तरक्की के लिए। याद रखिएगा ये बहस, रहम मादर में हमारा जिस्म मुकम्मल होता है और जिस वक्त मुकम्मल हो जाता है उससे ज्यादा रहम में रह नहीं सकता। इस कायनात में इस जिस्म के साथ हमें भेजा गया रूह की तकमील के लिए, जिस वक्त रूह कमाल के दर्जे पर पहुंच जाएगी फिर कोई ताकत रूह को रोक नहीं सकती। बस कोशिश ऐसी करो और आजादी का इस्तेमाल ऐसा करो कि रूह कमाल के दर्जे तक पहुंच जाए, रूह अपना सफर तकामुल पूरा कर ले, तज़किया नफ्स हो जाए, तकवा के साथ तजर्रुद नफ्स हासिल हो जाए, रूह कमाल के दर्जे तक पहुंच जाए। और कमाल के दर्जे तक पहुंच नहीं सकती रूह जब तक के उन नकूश कदम पर न चलोगे जो यहां आकर कामिल नहीं हुए। कामिल होकर यहां आए, कहते हो वो हमारे जैसे थे, हमें यहां भेजा गया कमाल का सफर तय करने के लिए, उन्हें यहां भेजा गया कमाल का सफर तय कराने के लिए। बस गुफ्तगू तमाम, आज का पैगाम बस इतना है, हमें सफर तय करना है, उन नुकूश कदम को तो ढूंढो, किस तरह सफर करना है, कैसे अपनी आज़ादी को महफूज रखना है। देखो आज़ादी कैसे, पाँव में बेड़ियाँ हों, हाथों में हथकड़ियाँ हों,
कमर में लंगर हो, गले में खारदार तौफ हो, लोहे की जंजीरों से जकड़ दिया जाए, फिर भी आजादी महफूज रहे तो आजादी है। वो है इंसानी आजादी, वो है रूह की आजादी, वो है जमीर की आजादी, वो है ज़हन बशरी की आजादी, वो है इंसान की हकीकी आजादी कि जिसे दरबार में पेश किया जा रहा है असीर बनाकर, हाकिम की हिम्मत नहीं है कि उससे बयान तलब कर ले, इसका नाम है आजादी। बस मैंने अर्ज किया था 7-8 मिनट से ज्यादा आप बयान को तूल नहीं दूंगा। हिम्मत नहीं है, जरूरत नहीं है हाकिम की कि वो बैत का सवाल कर ले। यह है आजादी। इंसान आजादी महफूज रखे तो इनके नक्श कदम पर, मगर इनका नक्श कदम तलाश करोगे कलेजा फट जाएगा। इनका नक्श कदम अल्लाहु अकबर, कहां से गिने नक्श कदम। कल तक तो सैयद सज्जाद बिस्तर पे थे, कल मैंने रात में अर्ज किया था शब आशूर और सुबह आशूर और असर आशूर और शाम गरीबा तक सैयद सज्जाद बिस्तर पर हैं, बीमार हैं। और कल मैंने पहला मरहला अर्ज किया था कि जब ज़ैनब ने सैयद सज्जाद को सहारा दिया, जब बीवी ने इमामत को सहारा दिया, जलते हुए खैमे से निकाल कर लाई हैं। लेकिन ये एक मौका थोड़ी है, पहला और आखिरी मौका जहाँ जनाब ज़ैनब ने सहारा दिया हो। 11 मुहर्रम को जब अशकिया ने, फासिकों ने, फाजिरों ने, काफिरों ने आले रसूल के लाशों को पामाल करने के बाद बेगोरो कफन छोड़ दिया और अपने नजिस लाशों को दफन किया, और उसके बाद बेरिदा आले मोहम्मद का कुनबा, बेकजावा ऊँटों पे सवार किया गया और मिहार नाका सैयद सज्जाद के हाथ में दिया, और उस तरफ से ले जाया गया जहां अजीजों के लाशें बेगोरों कफन पड़े हुए। अजरकुम अल्लाह, उस तरफ से ले जाया गया। बीबी जनाब ज़ैनब पुश्त नाका पर हैं, सैयद सज्जाद पियादा पा जा रहे हैं, सैयद सज्जाद की नज़र पड़ी नशेब में, बाबा के पामाल शुदा लाशे पर, सैयद सज्जाद के चेहरे का रंग बदला। बीबी ने आवाज़ दी, बेटा सैयद सज्जाद अपने को संभालो, मैं क्या देख रही हूँ, तुम्हारी रूह कफ़से उंसुरी से परवाज किया जाती है, बेटा तुम इमाम वक्त हो, ऐसा न हो कि नस्ल मुस्तफ़ा मुनक़ते हो जाए। सैयद सज्जाद फूफी की आवाज़ पर संभल तो गए, मगर फरियाद की फूफी अम्मा आप ही इंसाफ करें, मेरी कैफियत में तगैयुर क्यों ना आए, अरे मुझ जैसा बेटा जिंदा हो, बाप बेगोरों कफन पड़ा रह जाए। अजरकुम अल्लाह, अजरकुम अल्लाह, खुदा आपको किसी गम में न रुलाए सिवाय गम हुसैन के। बस उसके बाद का मंजर, उसके बाद का मंजर,
अब जब नाका जरा और आगे बढ़ा तो बीवियों से भी रहा न गया, सब ने अपने को नाके से गिरा दिया और देर तक नौहाओ शेवन का सिलसिला जारी रहा और सज्जाद को अपनी आंखों से ये मंजर भी देखना पड़ा कि फिर बीवियों पे ताजी आने लगाकर उन्हें लाशों से जुदा किया जा रहा है। मैं सिर्फ तारीख पढ़ रहा हूं, सिर्फ तारीख। अजरकुम अल्लाह, आपके ये आंसू बहुत कीमती हैं, बहुत कीमती। ये आंसू, ये जख्म इंसानियत का मरहम है। ये आंसू यही दर्द इंसानियत का मुदावा है। ये आंसू यही इंसान की तबीयत में वो जरखेजी पैदा करते हैं जहां नेकी का पौधा उगता है। ये आंसू, ये आंसू, ये बड़े कीमती हैं। बीबियां फिर पुश्त नाका पे सवार की गईं और नाके आगे बढ़े तो ज़ैनब इमामत का ऐलान तो कर चुकी थी, औसाफ़े इमामत भी बताना चाहती थी कि इमाम कैसा होता है। एक मर्तबा जनाब ज़ैनब को मौका मिला, देखा कि नाके आपस में कुछ गुफ्तगू कर रहे हैं तो बीबी ने एक सवाल कायम किया इस अंदाज में, इस इबारत में, बेटा सैयद सज्जाद तुम इमाम वक्त हो और इमाम तो जानवरों की जबान भी समझता है, ये बताओ नाके आपस में क्या बातें कर रहे हैं। सैयद सज्जाद ने कहा फूफी अम्मा ये एक दूसरे से वसीयत कर रहे हैं, एक दूसरे से ताकीद कर रहे हैं, ख्याल रखना हमारी पुष्प आले रसूल को सवार करो, हमारी पुष्प फरमाइश क्यों की, ये सिर्फ इसलिए कि कूफा वो जगह है जहां बीबी ज़ैनब औरतों की तरबियत का मदरसा चलाती थी, जहां इमाम ज़ादी की हैसियत से, खलीफा ज़ादी की हैसियत से, शाह ज़ादी की हैसियत से रह चुकी थी, मुअल्लिमा की हैसियत से रही थी ज़ैनब। इसलिए ज़ैनब ने फरमाइश की, फरमाइश पूरी ना हुई, दरबार में पहुंची ज़ैनब और इस मुसीबत का सामना करना पड़ा कि एक बदनसब तख्त पर बैठा हुआ कह रहा था कि तारुफ कराओ ये हैं कौन। और जब वहां पहचानवाया गया ये अली की बेटी ज़ैनब है, ये उम्मे कुलसूम, एक बार पहचानवाने वाले ने कहा और ये है अली इब्नुल हुसैन। एक मर्तबा शकी ने कहा क्या अली इब्नुल हुसैन कत्ल नहीं हो गया, कहा गया वो इनका भाई था जो कत्ल हो गया, ये भी अली इब्नुल हुसैन है। शकी ने कहा इन्हें भी कत्ल कर दो, बस ज़ैनब से रहा न गया। ज़ैनब आगे बढ़ी, बेटे को कलेजे से लगाया, कहा ये नहीं हो सकता, अगर इसे कत्ल किया गया पहले मेरा गला कटेगा और उसके बाद सज्जाद का गला कटेगा। ये दूसरा मौका है जब
ہماری اس عبادت عزا کو قبول فرما، معبود علوم اہل بیت، علوم قرآن اور معارف اہل بیت کے دروازے ہمارے اوپر کشادہ کر دے۔ پروردگار اسلام کا پیغام امن و عافیت، اسلام کا پیام عرفان و محبت دنیا میں عام کر دے۔ پروردگار ملت اسلامیہ کو تہذیب آل محمد سے آشنا فرما۔ معبود انسانیت کو امن اور عافیت کا گہوارہ بنا دے۔ معبود ولی آخر کو اذن ظہور عطا فرمایا، ان کے ہاتھوں سے اپنی رحمت کا پرچم دے۔